गाइस इंटेल का बिल्ड बन रहा है 14 जनरेशन 14900K प्रोसेसर है साथ में ही मास्टर ग्राफिक्स आ रहा है जो गीगाबाइट की तरफ से आने वाला, जो जल्दी कहीं मिलता नहीं, ये अवेलेबल है हमारे पास। और इसका क्या प्राइस होने वाला है चलिए मैं आगे बताते हैं। प्रोसेसर जो हम बात करते हैं इंटेल के साथ आने वाला 14900K प्रोसेसर i9 प्रोसेसर है। इसके अंदर मदरबोर्ड जो हमने इसमें यूज किया है Z790 गीगाबाइट की तरफ से और मदरबोर्ड है साथ में। हाँ, साथ में ग्राफिक्स कार्ड की मास्टर 4070 सुपर मास्टर है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला। एसएसडी की जो बात करते हैं WD की तरफ से आना है 1 TB Gen 4 एसएसडी है। रैम की जो बात करते हैं कॉर्सेर की तरफ से आना है 32x64 किट लगा हुआ है इसके अंदर। कूलर की बात करते हैं H150 कॉर्सेर का कूलर है और गीगाबाइट का पावर सप्लाई 850 गोल्ड फुली मॉडल है इसमें। और साथ में ही 7 पंखे वाला कैबिनेट चमचमाती हुई खूबसूरत। और इसका जो प्राइस होने वाला है 1,69,000।